समझा है कि जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, कहीं मूछें रखने पे मारा जा रहा है, कहीं पानी का मटका छूने पे मारा जा रहा है, कहीं किसी को जाति के नाम पे बारातें रोक दी जाती हैं, जनपद बुलंदशहर के अंदर भी रोक दी जाती हैं। तो आप ये समझिए जो बीजेपी सामाजिक परिवर्तन की लड़ाई लड़ रही है वो हमारा सामाजिक परिवर्तन नहीं है। सर आपने सवाल आपसे बीएसपी के लोग कहते हैं कि जो दलित समाज के लोग हैं पहले वो संगठन खड़ा करते हैं, वो पार्टी बनाते हैं जात जात की, वो पार्टी को विलय कर लेते हैं पैसे लेकर। ये सर आपसे सवाल है अभिषेक जी, दोबारा रिपीट करिए सर। बीएसपी के लोग कहते हैं कि जो बहुजन समाज के लोग हैं पहले संगठन बनाते हैं छोटा सा, उसके खुद अध्यक्ष बनते हैं, फिर ये जो है उस संगठन को पार्टी में तब्दील कर लेते हैं, बीएसपी के इस पार्टी को बेच देते हैं दूसरा पार्टियों के साथ में। बीएसपी के कौन लोग हैं? सरकार ये चार बार उनकी बीएसपी एक विचार है। कौन लोग हैं बीएसपी के? हम में से आप में सब लोग हैं बीएसपी के। विचार में शामिल क्यों नहीं हो रहे? किस विचार में? बीएसपी वाले विचार में। पहली बात ये जो लोग बोल रहे हैं, मैंने अभी तक ऐसा सुना नहीं किसने बोला। और जो बोल रहा है तो बीएसपी मतलब आदरणीय बहन जी को स्टेटमेंट देती है। कोई भी स्टेटमेंट दे, पता है हमें कि बहन जी ने दिलवाया, किसने दिलवाया? कोई किसी पे किसी को सर्टिफिकेट है क्या किसी के पास कौन किस तरह का काम कर रहा है? तो कोई सर्टिफिकेट बांट रहा है क्या कहीं इस आंदोलन को कौन मजबूती से चलाएगा? कोई नहीं चलाएगा। जो अम्बेडकरवाद को पूर्णता